अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ताज़ा तरीन ख़बर ये है कि मुझे एक विज़िट के दौरान इन नन्हे मुन्ने प्यारे से गुलाबी बच्चे बहुत पसंद आए और इनकी अभी बात चल रही है। तो इंशाल्लाह बहुत जल्द आपको खुशखबरी मिलेगी। मैं इनको ख़रीदने वाला हूँ और इंशाल्लाह अगले साल मैं इनको तैयार करके आपकी ज़ेरे नज़र करूँगा। जानवरों की ख़रीदो फ़रोख्त के लिए सामने स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर रब्ता करें।